He looks hungry. All you gotta do to make it out alive is not get eaten. Sound like fun? Of course it does. Oh. नमस्कार देवियों और सज्जनों, मारियर दमदार किंग्समैन। बारिश बहुत हो रही है, शोर शराबा बहुत है। आपसे मैं बातें करना चाहता हूँ, लेकिन उससे पहले मैं एक बार लैब में पहुंच जाऊँ, बिकॉज यहाँ पे कुछ आज थोड़ा हट के कुछ हम करने वाले हैं। इसके बारे में आपसे मैं खुल के बात करूंगा, लेकिन एक बार मैं लैब के अंदर पहुंच जाऊँ उसके बाद। हमारे बाइक वगैरह बहुत रखी है यहाँ पे, निकलने में दिक्कत नहीं होगी। जो मामा यहाँ पे है, हम उससे बात करने वाले हैं। प्रॉब्लम ये है कि पूरी ये पूरा जो भी कुछ होने वाला देखना, अच्छी तरह से समझने की कोशिश करना, समझ में आएगा। जो नहीं आएगा वो मैं समझाऊंगा। क्यों हो रहा है वो मैं बताऊंगा, क्या होने वाला है वो मैं बताऊंगा, ठीक है? कंफ्यूज नहीं होना, बड़े आराम से प्यार से वॉच करो, ठीक है? Hey Sam. फिर देखते हैं। Thanks for coming back. Got something for you. These are your new cufflinks. They still work as a terminal, but I've added a weapon function. I was able to redesign everything from the ground up after the last connection. And they're weapons too now? That's right. Cord cutters. Ooh. I should explain. BTs are connected to the other side via umbilical cords, right? When those cords bring the matter of our world into contact with the antimatter of theirs, एक शब्द जिसने इस्तेमाल किया अम्बिलिकल कॉर्ड, इसका मतलब बताना चाहता हूँ क्या है, समझना ध्यान से। एक माँ को उसके जो बच्चा होता है, शिशु होता है, उसके गर्भ में होता है, जो कॉर्ड उसको उससे कनेक्ट करता है, एक माँ को अपने बच्चे से, आपके नाभि से जुड़ा होता है, आपको पता है, उसको हम अम्बिलिकल कॉर्ड बोलते हैं, ठीक है? नाउ वॉच, बीटीज हमारी दुनिया में है क्योंकि वो अम्बिलिकल कॉर्ड से जुड़े हुए हैं किसी और दुनिया से, ठीक है? तो अगर उस कॉर्ड को हम कट कर देंगे इसका इस्तेमाल करके, तो वो बीटी भी मारे जाएंगे, कुछ ऐसा। आगे वॉच करो। But just as Deadman theorized, your blood does have unique properties. It can be used to cut a BT's cord. So I've added that function. Cut the cord of the BT and it returns to the world of the dead. No BT, no void out. Win-win. Win-win. These things can cut them loose. If you can get close enough without them noticing. Oh. Yes. मतलब साइलेंटली अगर किसी बीटी के पास पहुंच जाता हूं तो उसको मैं मार सकता हूं। Cord snipping super handcuffs. Right. Let's try them out. ओ तेरी, I think अपने बच्चे को अलग करने वाली है अब। Cut the cord connecting us. ये रो रही है, इसका मतलब सच है वो बात। She's sound asleep. I made sure she got plenty of milk. Just do it. Please, Sam. Set us free. This world was never hers, but all the same, I didn't want her to leave it. Even though she's already lost. Truth is, she's not really my daughter. What? The attack and everything, that was all a lie? No. That part was true. My ovaries can't produce eggs, and Lachna has trouble with her uterus. Long story short, neither of us can have children. I was all right with it. I mean, children, who needs them, I thought. But my sister thought differently. Lachna wanted a child, someone to carry her genes. She fell in love with another member of Bridges, but he died in an accident. She was devastated, of course, as was I. Back then,
strong emotions like that, I could feel hers and she could feel mine. When I sensed her desire to join him, to end it, I went to her and said, let's have a baby. We took one of Lochna's eggs and fertilized it with his frozen sperm. And I carried it to term. A healthy baby grew inside of me. But then there was the attack. And our bond was severed. जैसे सरोगेट मदर होती ना वैसे ही। But I was bound to the child. I couldn't just abandon her. But I was wrong. Lochna needs to know. Break some ties to forge others. Can't be tied to everything. If we're going to reconnect the world, I need to reconnect with my sister first. So please, Sam. थोड़ी कहानी यहां बताना चाहूंगा। मामा की एक जुड़वा बहन है लॉकने, वो सॉफ्टवेयर एक्सपर्ट है, ये हार्डवेयर एक्सपर्ट है। ये दोनों मिलके काम करेंगे तभी आगे कुछ काम हो सकता है। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि वो हमारी किसी बात को मानने को तैयार नहीं है, ना ही हम उसके टर्मिनल को अपने खुद का कायरल नेटवर्क से कनेक्ट कर पा रहे हैं। और यही बात बता रहे हैं, मामा के पास आए थे लेकिन यहां कहानी कुछ और ही मालूम चली। ये मां नहीं बन सकती, वो मां नहीं बन सकती, उसके यूट्रस में कुछ प्रॉब्लम है, यहाँ पे इसके ये एग प्रोड्यूस नहीं कर सकती और इसीलिए उसके बच्चे को इसने अपने गर्भ में रखा था, ये इसका बच्चा नहीं था। अब उसकी उसको उसको ये मामा ही है जो अपनी सिस्टर को मना Sam, सकती है इस बात के लिए। तो अब मैं इसको वहां लेके जाने वाला हूं, इसकी सिस्टर के पास। I haven't been outside in a long time. It's just too much to take in all at once. और उस बच्चे से जुड़े होने की वजह से यहां से बाहर नहीं निकल सकती। You might be claustrophobic after your time in the rubble. I'll be fine, so long as I can see out of the bag. The warmth of the light, the touch of the wind, the scent of the world. Lucky you. The two of you are still connected. Angul touch. Okay, Sam. Let's go. All right. मुझे कुछ, मेरे पास कोई आइटम नहीं है, ना कोई स्प्रे, ना कोई पीसीसी, कुछ नहीं है। तो मुझे सब कुछ चीजें बनानी होंगी ताकि सफर, क्योंकि ये सफर लंबा होने वाला है और मुझे नहीं लगता कि मैं बाइक का इस्तेमाल कर पाऊंगा। यहाँ क्या रखा है, क्या है ये? कंटेनर रिपेयर स्प्रे, ये जरूरत नहीं है। मैं कोई ट्रक सोच रहा हूँ, एक बार ट्रक ट्राई करेंगे, अगर ट्रक से हो गया तो ये अपने आप आगे क्यों बढ़ रहे हो? शिट, I had a special surprise prepped and everything, but it looks to me like your hands are full.
It's no biggie. We can always tweak the rules a bit. Do to make it out alive is not get eaten. Sound like fun? Of course it does. Oh. Run, Sam, run! नहीं भागना नहीं है, भागना नहीं है, भागना नहीं है, नहीं है। किसी भी कीमत भागना नहीं है, लड़ना इससे। एक काम कर रहा हूँ, रुको। मुझे पहले मामा को सेव करना होगा, उसके बाद फाइट कर सकता हूँ। उसको पहले सेव करना होगा, उसके बाद ही फाइट कर सकता हूँ, ऐसे नहीं। लेडी थोड़ा वेट करना प्लीज, मैं भी आया बस। मुझे कुछ आइटम चाहिए होंगे इसे फाइट करने के लिए। नहीं, फैब्रिकेट करना होगा। ब्लड बैग यस, एटलीस्ट दो चाहिए। PCC बाद में ले लेंगे, बूट नहीं चाहिए इसके। मेरे पास स्पीड है, मेरे पास ये है, आई थिंक मेरे पास है गन। हाँ गन चाहिए, असॉल्ट ये चाहिए, एक बहुत सारे ग्रेनेड चाहिए, एटलीस्ट पांच। और आई थिंक इतना काफ़ी होगा उसे ठोकने के लिए। ब्लड बैग दो काफ़ी होगा, नहीं तीन ले लें, इतना काफ़ी होगा। दो तीन धमाके हो जाए तो मजा आ जाएगा। बढ़िया, जबरदस्त। इंतजार करो, यहीं कहीं आएगा। What happened? Come on. Almost there, baby. Almost there. I'm coming, lady. Amazing, Sam. I don't know how you managed to pull that off. If only we all had your talents. Nice one. All right, lady. Chalo. Don't worry, मैं छोड़ के भागने वाला नहीं था। अब जो आइटम मेरे काम के नहीं उसको हटाते हैं, और वो लेके चलते हैं जो मेरे काम के हैं उसको निकालते हैं। इसको हटा दो, इसको हटा दो, इसको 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 हटा दो, इसको बैठा दो, एक बहुत है। गन रख लेते हैं और इसको भी हटा दो बस। जूते, इससे पावर है, जूता भी, ओह डैमेज है, हटा दो इसको भी।
for your contribution. We can go now. मेरी बैटरी डिस्चार्ज होने ही वाली है. मैं बाइक इस्तेमाल नहीं कर पाऊंगा मुझे लग. यूज व्हीकल. ओह दैट्स नाइस. आई थॉट मैं बाइक यूज नहीं कर सकता बट इट्स गुड. बाइक की हालत देखो एक बार. ऐसा लग रहा बस गलने ही वाली है. खैर मैं जो यहाँ इसको लेके जाने वाला हूँ वो बहुत खतरनाक जगह है. बहुत दूर है यार. माउंटेन नॉट सिटी. ओ बॉय. और रास्ते देखो एक बार. ओके ठीक है काम करेंगे. जितना दूर हो सके हम जाएंगे इससे. इसको कैसे पार करेंगे यार ये. बॉय ओ बॉय. बड़ा ही परेशानी वाला काम हो गया ये तो. खैर देखते हैं. अब सफर थोड़ा खतरनाक तो होगा बट जितना हो सके हम बाइक चलेंगे बाकी पैदल तय करेंगे. हैंग इधर लेडी. मुझे लगता है मेरा अब तक का सबसे कठिन सफर होगा ये वाला. इतना कभी कोई खतरनाक नहीं था ये है. बहुत ही आराम से कदम फूंकते हुए रख के जा रहा हूँ मैं. जरा सी दिक्कत हुई तो प्रॉब्लम हो सकती है. कोई कार्गो लेके नहीं जा रहा हूँ मैं. एक इंसान को लेके जा रहा हूँ जिंदा इंसान को. तो इसलिए थोड़ा सा प्रॉब्लम तो है बट आई थिंक आई कैन डू इट मैन. बड़ा मन था मेरा बर्फ में आने का बट इस तरह से नहीं आ रहा था. चलो बहुत दूर नहीं है. अप्रॉक्स आधे किलोमीटर और है. बहुत करीब पहुंच चुके हम. आधा किलोमीटर और. No, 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 no,
शिट मैन, इजी बॉय इजी। You all right, kid? Good. बचा हुआ आधा किलोमीटर इतना खतरनाक होगा ना, अब की मुझे लगता है ये बहुत दूर तक है। Almost there, lady. Almost there. I feel whole again. You and me, six. You are in. Sam. You and me, six. Just in there. All right. Beginning scan. Scanning bridges ID. Verifying ID. Clear. Weapons detected. All weapons will be locked until departure. All clear. Oh boy, सही बहुत खतरनाक डिलीवरी थी यार ये, और रास्ते भी ऐसा जहां मैं क्या कुछ और ले गाड़ी लेके आता यहाँ पे। To save her, I couldn't. You don't have to say it anymore. Lockman, you need to fix his cupid. और ये रह नहीं रहुआ चश्मा लगा के. I couldn't save our child. Oh man. But you can save our world. Only you. I love you. You hear me? Forever. And always. ये था इसके लिए वो मैडम ही मना कर रही थी, बट अपनी सिस्टर को देखने के बाद शायद अभी ये make the world whole. Okay?
just like you make me. अगर आपको ये डाउट है कि All that she went through, I had no idea. I thought she'd severed our bond on purpose, that she'd stole our child and ran. I fixed your Cupid like she asked. Limiters should be functioning properly now. Cupid के दो हिस्से फिक्स करने थे, एक हार्डवेयर सॉफ्टवेयर. हार्डवेयर तो मामा ने फिक्स किया था. What? Before I sat down to work, I took a long, hard look at the code. I'm pretty sure someone's tweaked it. Either that, or my memory's going to pieces. Someone rewrote your code? Rewrote might be overstating it. Let's just say it wasn't the latest version I released. And yet, because of it, I was finally reunited with Malingan. Could be we found our culprit already. She died beneath the rubble, with our child still inside her. Her ka passed over to the other side, but her ha remained, bound to our dead daughter. She knew all of this, of course. That's why she kept one cuff loose. Didn't want anyone seeing her vitals. Shame she couldn't use her favorite invention. She did all that to keep me and our daughter safe. Finally, mate. कितना आगे पहुंच गए हम सब जोड़ते जाड़ते. ओह बॉय. स्टेबलाइजर कारो कैटापल्ट. अच्छा ये वो है जो वहां लगाया गया है. नए डायरेक्टर कट में ये ऐड किया गया है कि कार्गो को बहुत दूर तक लॉन्च करने के लिए कुछ ऐसा होता है इसमें. अभी अनलॉक हो गया. Sis? I can hear you. We're whole again. We're one. Like before in the womb, remember? Malingan. Lachna. जब वो हादसा हुआ था, जब मामा की
एक्सीडेंट हुआ था तो उसकी डेथ तो उसी वक्त हो जानी थी और हो भी गई थी, बस वो जो बीबी बच्चा था वो बीटी में कन्वर्ट हो चुका था, उसकी वजह से वो जिंदा थी, वो चल रही थी, और इसलिए उसने अपना कफ पूरी तरह यूज़ नहीं किया था, वरना लोग को मालूम चल जाता कि वो मर चुकी है। वो बीटी की वजह से जिंदा थी जो उससे कनेक्टेड था, जैसे ही बीटी को हमने काटा वो लगभग मर चुकी थी। बस एक आखिरी काम बाकी था, अपने सिस्टर से आके आखिरी मुलाकात करना, उससे वो मिली। और अकॉर्डिंग टू आवर सिस्टर उसकी कुछ उसकी आत्मा तो मोस्टली मोस्ट ऑफ द पार्ट उसका ऑलरेडी पास कर चुका था दूसरे डायमेंशन में, कुछ हिस्सा यहाँ रह गया था बीटी की वजह से, जो अब वो भी चला गया और वो मर चुकी है। खैर हमें लगता है कि आज का एपिसोड ही समाप्त करना चाहिए, क्योंकि शायद ये एपिसोड आई डोंट नो आपको कितनी देर का दिखाई दे, बट मैं बहुत देर से बैठा हूँ इसके लिए, एटलीस्ट 2-2.5 घंटे हो चुके हैं, काफ़ी पार्ट मुझे इसमें कट करना पड़ेगा, काफ़ी मैं यहाँ से वहाँ गया हूँ और सब। मैन देख लिया मैंने, पीछे भी कुछ नए आइटम आए हुए हैं क्या तुम्हें? अब भर गया ये तो। चलिए यार आपसे मिलता हूँ बहुत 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 जल्द, ठीक है? अपना ख्याल रखिए, और अगर वीडियो आने में लेट हो रही है तो यार थोड़ा बहुत तो आपको भी फ़र्ज़ बनता है, एक लाइक वाइक करो, भूलो नहीं। और ये छोटे बच्चों वाली बात है, प्लीज़ मत करो कि मैंने लाइक कर दिया वीडियो कहाँ है, कि ये वीडियो किसी एक के लिए नहीं आती, आप सबके लिए आती है, सब मिल के काम करोगे, सब मिल के देखोगे, वॉच करोगे तो बेहतर होगा। तो ये बचकानी कमेंट्स करना प्लीज़ बंद करो कि मैंने लाइक कर दिया, मेरी मैं बाकी हो क्यों बैठूँ, ये कैसे कमेंट्स होते हैं, थोड़ा दिमाग लेवल आप ऊपर रखो प्लीज़। थैंक यू सो मच, मिलता हूँ बहुत बहुत जल्द, लव यू, जय हिंद जय भारत, वंदे मातरम।